नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube चैनल हेल्थ टिप्स इन हिंदी में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताऊंगी गले की खराश और खांसी से तुरंत राहत पाने के कुछ घरेलू उपचार। लेकिन यह वीडियो देखने से पहले प्लीज आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आप हमारी हर नई वीडियो से अपडेट होते रहें। दोस्तों, गर्मी हो या सर्दी, गले की खराश कब आपको अपनी गिरफ्त में ले ले पता ही नहीं चलता। इससे गले में दर्द और सूजन आ जाती है, जिससे आपके प्रतिदिन करने वाले कार्यों में बाधाएं आती है और आप पूरे दिन परेशान रहते हैं। इन बाधाओं से बचने के लिए आप आसान से घरेलू नुस्खों को अपना सकते हैं, जो आपको गले की खराश से राहत देंगे। नंबर 1, नमक के गुनगुने पानी से गरारे। अगर गले में खराश लग रही है तो नमक के गुनगुने पानी से गरारे करना सबसे पुराना और सरल उपाय माना जाता है। नमक एक एंटीबैक्टीरियल होता है, जिससे गले की खराश को आसानी से दूर किया जा सकता है। 1/4 चम्मच नमक को गुनगुने पानी में डालकर उससे दिन में 3 से 4 बार गरारे करने से गले की खराश से राहत पाई जा सकती है। नंबर 2, हल्दी का दूध। गले की खराश से राहत पाने के लिए दूध में हल्दी मिलाकर पीने की प्रक्रिया प्राचीन भारत से चली आ रही है। हल्दी का दूध पीने से आपके गले में खराश से हुई सूजन और दर्द दोनों से आसानी से राहत पाई जा सकती है। आयुर्वेद में हल्दी के दूध को प्राकृतिक एंटीबायोटिक के नाम से भी जाना जाता है। नंबर 3, हर्बल चाय। अदरक, दालचीनी और लिकोरिस को 1 गिलास पानी में 5 से 10 मिनट मिलाने के बाद उसके मिश्रण को दिन में 3 बार पीने से गले में हुई खराश से आसानी से छुटकारा पाया जा सकता है। नंबर 4, शहद। आप गले की खराश से राहत पाने के लिए अदरक का काढ़ा बनाकर भी पी सकते हैं। इसके अलावा 1 गिलास गर्म पानी में 1 चम्मच शहद और नींबू का रस मिलाकर दिन में 3 बार पीने से भी सूखी खांसी से आराम पाया जा सकता है। नंबर 5, सेब का सिरका। सेब का सिरका एक तरह का एसिड होता है, जो गले की खराश से जन्मे बैक्टीरिया को खत्म करता है। इसके साथ साथ ये बलगम का भी निवारण करता है। 1 चम्मच एप्पल विनेगर को अपनी हर्बल चाय में मिलाकर पीने से और 1 चम्मच विनेगर को ही पानी में मिलाकर गरारे करने से बलगम से छुटकारा पाया जा सकता है। नंबर 6, लहसुन। लहसुन में सल्फर आधारित यौगिक एलिसिन पाया जाता है, जो बैक्टीरिया को खत्म करता है। लहसुन का एक पीस गाल और दांतों के बीच दबाकर टॉफी की तरह चूसने से गले की खराश और खांसी से राहत पाई जा सकती है। तो दोस्तों, ये थे गले की खराश और खांसी से तुरंत राहत पाने के लिए कुछ घरेलू उपचार। आपको कैसे लगे हमें कमेंट कर जरूर बताएं। हम नई जानकारियां आप तक पहुंचाते रहें। इसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना तथा वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।